हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे ट्यूबरकुलोसिस में होने वाली कफ के बारे में। जब टीबी का इन्फेक्शन हो जाता है तो जो कफ गिरता है उसमें ब्लड भी बाहर आता है। कभी कभी ब्लड गिरना शुरू होता है। नॉर्मल इन्फेक्शन में जो खांसी होती है उसके अंदर जो बलगम गिरता है उसके अंदर ब्लड नहीं आता। उसके अलावा टीबी में अगर ट्यूबरकुलोसिस होता है तो पेशेंट का वज़न एक महीने में 4-5 किलो के आसपास वज़न कम हो जाता है। नॉर्मल इन्फेक्शन की वजह से जो खांसी होती है उसके अंदर पेशेंट का वज़न कम नहीं होता। और ट्यूबरकुलोसिस के पेशेंट में पेशेंट को चेस्ट पेन होता है खांसते वक्त। नॉर्मल खांसी जो इन्फेक्शन की वजह से होती है, ट्यूबरकुलोसिस के अलावा जो खांसी होती है उसमें पेशेंट को चेस्ट पेन या रिब्स में पेन नहीं होता खांसते वक्त, क्योंकि ट्यूबरकुलोसिस में जो खांसी आती है वो लंग्स में से अंदर से डीप आती है और उसकी वजह से उससे ज़्यादा पेन होता है। और उस टीबी में शाम के वक्त में डेली ऐसा बुखार बढ़ता है। तो ये सिम्टम नॉर्मल इन्फेक्शन नहीं आता। नॉर्मल इन्फेक्शन अगर है लंग्स का तो उसके अंदर बुखार अगर आता है तो वो कंटिन्यू होता है। लेकिन ट्यूबरकुलोसिस में क्या है कि लो ग्रेड फीवर होता है और वो अक्सर शाम के वक्त में बढ़ता है। तो ये डिफरेंस है ट्यूबरकुलोसिस में होने वाली खांसी में और दूसरे बैक्टीरिया की वजह से या वायरस की वजह से होने वाली खांसी के अंदर। थैंक यू।